मैंने ट्राई किया ये वायरल वाटरफॉल वाला ट्रेंड। सबसे पहले ली मैंने एक प्लास्टिक की बोतल और एक सेफ्टी पिन से उसमें बहुत सारे होल्स करने स्टार्ट किए, और इतने सारे होल्स करने के बाद मेरी सेफ्टी पिन की हालत भी देखो कैसी हो गई। तो चलो मेरी बोतल तो हो गई है रेडी, अब हम इसको जल्दी से पानी से भर लेते हैं और अब हम इसकी करेंगे स्टार्ट टेस्टिंग। 3, 2, 1। ओ पानी तो बिल्कुल सही आ रहा है, तो चलो अब इसको स्लो मोशन में भी ट्राई करते हैं। ख्वाबों की नवाज़िशें हैं, चाहतों की बारिशें हैं, डूब चले हैं जिसमें मैं भी और तुम भी, हल्की हल्की सी दीवानगी है, हल्की हल्की मस्ती, दोनों खुश है कि इस ट्रेंड को ट्राई करने के लिए मैं इतनी ज्यादा एक्साइटेड थी कि मुझसे रात का वेट ही नहीं हुआ और मैंने दिन में ही इसे घर की सीलिंग पर ट्राई कर दिया। तो ट्रेंड तो बढ़िया हो गया, लेकिन उसके बाद जो हर जगह पानी गिर गया, उसके बाद मेरी मम्मी से मुझे कोई नहीं बचा सका।